एक समय की बात है। एक गांव में दो भाई रहते थे। बड़ा भाई लालची और क्रूर था, जबकि छोटा भाई ईमानदार और दयालु। दोनों साथ रहते थे, लेकिन बड़ा भाई छोटे भाई को हमेशा काम में लगाकर उसका शोषण करता था। एक दिन छोटा भाई जंगल में लकड़ियां काट रहा था। अचानक उसे एक सुनहरी चिड़िया दिखाई दी जो सुंदर और चमचमाती थी। चिड़िया फंस गई थी और उसे बचाने के लिए मदद मांग रही थी। छोटा भाई दयालु था, उसने चिड़िया को आजाद कर दिया। चिड़िया ने कहा, तुमने मेरी मदद की है, इसलिए मैं तुम्हें वरदान दूंगी। जब भी तुम्हें जरूरत हो मुझे याद करना। छोटा भाई घर लौटा और चिड़िया को याद करके अपनी गरीबी दूर करने के लिए मदद मांगी। चिड़िया ने उसके घर में बहुत सारा अनाज और सोना भर दिया। छोटा भाई संतोषी था, इसलिए उसने अपनी जरूरतें पूरी होने पर और कुछ नहीं मांगा। जब बड़े भाई को ये बात पता चली, तो उसने छोटे भाई से सारा सच उगलवा लिया। वह तुरंत जंगल गया और चिड़िया को पकड़ने की कोशिश की, लेकिन चिड़िया ने कहा, अगर तुम मुझे छोड़ दोगे तो मैं तुम्हें भी वरदान दूंगी। लालची बड़े भाई ने चिड़िया को छोड़ा और उससे सोने का महल और ढेर सारा धन मांगा। बड़ा भाई अपने महल और धन से खुश था, लेकिन उसका लालच बढ़ता गया। उसने चिड़िया को बार बार बुलाकर और अधिक धन और संपत्ति मांगी। चिड़िया ने उसे चेतावनी दी, लालच बुरा होता है, अगर तुम नहीं रुके तो सब कुछ खो दोगे। बड़े भाई ने चिड़िया की बात नहीं मानी और एक दिन उसने चिड़िया से मांग की, मुझे पूरी दुनिया का राजा बना दो। इस बार चिड़िया क्रोधित हो गई। उसने कहा, तुम्हारा लालच तुम्हें बर्बाद करेगा, अब तुम्हें तुम्हारे कर्मों का फल मिलेगा। चिड़िया ने उसके सारे धन, महल और संपत्ति को गायब कर दिया। बड़ा भाई फिर से गरीब हो गया और पछताने लगा। इस कहानी से यह सीख मिलती है कि लालच का अंत हमेशा बुरा होता है, जबकि संतोषी व्यक्ति सच्चे सुख का आनंद लेता है। तो बच्चों, वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करो।